हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू मिथिलास चार्म कुकिंग एंड टिप्स। तो आज मैं बताऊंगी खांसी से होने वाली परेशानियों के बारे में और उसके उपचार के बारे में कि कैसे आप घरेलू उपचार करके खांसी से राहत पा सकते हैं। खांसी यानी कि कफ वायुमार्ग को बलगम, धूल या धुएं से हुई असहजता को साफ करने के लिए एक प्रक्रिया है जो कभी भी हो सकती है। तो इसे लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। परेशानी की बात तब है जब ये लगातार कई दिनों तक बनी रहे, क्योंकि अभी मानसून पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। ऐसे में सर्दी जुकाम के साथ खांसी भी परेशान कर सकती है। लेकिन अगर आप उन लोगों में शामिल हैं जिन्हें दिन के बजाय रात में ज़्यादा खांसी आती है, जिसकी वजह से नींद डिस्टर्ब होती है, तो इसके लिए आज आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचार बताऊंगी जिन्हें आजमाकर आप भी खांसी की समस्या से राहत पा सकते हैं। खांसी से निजात पाने के लिए अदरक और गुड़ का सेवन करना लाभकारी होता है। गुड़ का इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए कई मायनों में फ़ायदेमंद होता है। नेचुरल शुगर होने की वजह से ये खून में ग्लूकोज के लेवल को नहीं बढ़ने देता है। तो खांसी दूर करने के लिए गुड़ को अदरक के साथ खाना चाहिए। इसलिए कटोरी में थोड़ा सा गुड़ गर्म कर लें और इसमें अदरक को कद्दूकस कर उसका रस मिलाकर इसमें मिला लें। कुछ दिनों तक लगातार इसका सेवन करें तो आपको खांसी से लाभ मिलेगा। खांसी दूर करने में शहद और अदरक का इस्तेमाल आज का ही नहीं बल्कि काफ़ी पुराना और कारगर घरेलू नुस्खा है। इसके लिए अदरक का रस निकाल लें और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें। सोने से पहले इसका सेवन कर लें। ध्यान रहे इसके बाद पानी नहीं पीना है। हफ्ते भर के इस्तेमाल से ही आपको आराम लगने लगेगा। खांसी दूर करने का जो तीसरा और कारगर इलाज है काली मिर्च और नमक का सेवन। इसके लिए एक बर्तन में कुटी हुई काली मिर्च लेकर इसमें थोड़ा सा नमक मिलाएं और साथ ही थोड़ा सा शहद। सोने से पूर्व इसका सेवन करें। खांसी से राहत दिलाएगा, जिससे आप सुकून भरी नींद ले पाएंगे। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत लाभ मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पे हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। अनार के जूस में थोड़ा सा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च में देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। खांसी में गर्म पदार्थों का सेवन करना लाभकारी होता है। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। सुनने में अटपटा लग सकता है, लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फायदेमंद हो सकता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन ना करें। मसाले वाली चाय पीने से खांसी में काफ़ी लाभ मिलता है। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों से सेवन से खांसी जुकाम में राहत मिलती है। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है, जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं, जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। तो आई होप कि आप सभी को खांसी के बारे में दी हुई टिप्स पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर जो पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें।
तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कुछ और जानकारियों के साथ।